नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल वेल्डिंग गुरुजी में। दोस्तों आज हम एक टेबल बनाएंगे जिसकी साइज है, इसकी चौड़ाई 22.5 और इस टेबल की लंबाई 30.5 इंच। ये मटेरियल हमने एक कबाड़ से इकट्ठा किया है, जिसमें एक GI शीट कबाड़ से लेके आए, जिसकी कटिंग वगैरह करके इसमें फिट कर दिया है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। दिया है 22.5 बाई 30 इंच और इसमें GI शीट तो दोस्तों इस प्रकार से ये फ्रेम बन के तैयार हो गया है। ये देख सकते हो आप। सारा मटेरियल हमने कबाड़ से लिया था। दोस्तों ये आयरन टेबल लगभग हमारी बनकर तैयार हो गई है। ये सारी कबाड़ से मटेरियल इकट्ठा करके हमने ये तो वेल्डिंग गुरुजी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें और बेल आइकन की घंटी को ऑल पे सेलेक्ट करें और लाइक करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।